उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो आज की जो वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं वो है बानवे का जनरेटर फिट करने का तरीका। बानवे का जनरेटर किस तरह फिट करना है तो उसकी मुकम्मल मालूमात आपको मिलेगी। प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी वीडियो वॉच करना, कमेंट करना और बेल आइकन का बटन दबाना ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो ये हैं जनरेटर के इलेक्ट्रीफायर, बत्ती वाले इलेक्ट्रीफायर छोटे। तो ये इलेक्ट्रीफायर वन डालते हैं। बत्ती वाले इलेक्ट्रीफायर हैं, ये आप बड़े भी लगा सकते हैं, छोटे भी दोनों।
और इसका जो बोर्ड है ये आपने गोटी से टाइट करना है और इसकी बोल्ट की कसाई जो है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से करनी है। ये जगह साफ न होने की वजह से इसका जो अर्थ है जनरेटर को सही तरीके से नहीं मिलता। इसको आपने अच्छी तरह ब्लेड से साफ कर लेना है। और ये जो कटआउट वाली जगह है इस पर भी अच्छे तरीके से रेगमाल लगा दें ताकि कटआउट का जो अर्थ है वो सही तरीके से मिले। और जो इसकी ये लीड वाली तार है, तार जहाँ लगी है इस जगह को भी अच्छी तरह इसकी कार्बन से साफ कर लें। तो अक्सर ये कार्बन की वजह से भी जनरेटर काम नहीं करता, तो इसको साफ करने से इसकी कोई परेशानी नहीं होगी आपको। ये ब्लेड से या ब्लेड मार से अच्छी तरह साफ करना। तो आपने इसका ये जो बैलेंस है ये सही तरह चेक कर लेना है। और उसके बाद इसकी सलाइयाँ टाइट करनी है। तो तीनों सिलाइयाँ लगाकर और ये तीनों सिलाइयाँ बराबर करके तैयार करें। और जनरेटर में किसी किस्म की आवाज़ नहीं आनी चाहिए। आवाज़ अगर ना आए तो समझो आपका जनरेटर बिल्कुल ठीक है, अंदर से कोई परेशानी नहीं है। और इसके बाद आपने इसका कटआउट लगाना है।
और ये इसके बोल्ट। और उसके बाद इसकी लुप्पी लगा दूँ। तो ये लुप्पी है इसकी बत्ती की, ये दो लुप्पियाँ लगी हुई हैं। एक का कनेक्शन होगा रेक्टिफायर का, वो लुप्पी लगाएंगे, और दूसरी इसकी बत्ती की लुप्पी लगाएंगे। तो ये है इसका मेन करंट। तो ये है 92 जनरेटर का काम करने का मुकम्मल तरीका, जो कि हमने आपको बताया है और आपके सामने इसका काम किया है। तो प्लीज़ अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करना, कमेंट करना और बेल आइकन का बटन दबाना, ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह।